ऑन इलेक्ट्रो में आपका स्वागत है। हम लोग ये चैनल खुले हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट को उसको अनबॉक्सिंग करेंगे, कुछ आपके सामने लेके आएंगे, उसको अनबॉक्सिंग करेंगे, उसको रिव्यू करेंगे और आपके पास पहुंचाने का इंतजाम करेंगे। दोस्तों तो फिर आज चालू करते हैं। एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, उसको मतलब एक इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट है, सीनोट्रैक कंपनी से, जीपीएस ट्रैकर है। दोस्तों आजकल का जो लाइफ है हम लोगों का, हर किसी के पास ही कुछ कार या बाइक तो रहता ही है। तो जाहिर सी बात है कि चोरी भी होता है कुछ, मतलब तो आप ये चोरी को मतलब रोक सकते हैं, डकैती को रोक सकते हैं ये गैजेट लगा के उसमें। दोस्तों एकदम सिंपल गैजेट है, बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाया है। इसमें ये जो मतलब ये मेन गैजेट है, इसमें ही आपका मतलब आपको एक चीज को आपको गाड़ी में इंस्टॉल करना है। प्रोवाइडेड है एक इसके लिए एक सोर्स चाहिए। दो सोर्स क्या है, एक 12 से 24 वोल्ट का एक बैटरी या आपका कोई भी सप्लाई सोर्स है। जनरली गाड़ी में आपका 12 वोल्ट का बैटरी रहता है, हमारे पास भी एक 12 वोल्ट का बैटरी है। उसमें हम लोग आपको दिखाएंगे कैसे मतलब ऑपरेट किया जाता है। और इसको चिपकाने के लिए गाड़ी में उसको इंस्टॉल करने के लिए एक ये सामान दिया गया है। इसमें क्या है, ये दोनों साइड से इसको प्लास्टिक को हटा दीजिए, कागज को, तो इसके ऊपर डाल के वो आप गाड़ी के अंदर कोई भी जगह में, आपको जो जगह में आसान लगे उसमें आप रख सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों इसमें और मैनुअल भी दिया गया है। ये मैनुअल को आप अगर पढ़ेंगे कैसे इसको ऐप्स को लेके मतलब मोबाइल पे आपको अगर डाउनलोड करना है, जो भी है बहुत ही क्लियर आपको आइडिया आ जाएगा कैसे उसको ऑपरेट करना है, क्या चीज़ है, पूरा अच्छे से आपको ऑपरेट मतलब पूरा आइडिया हो जाएगा। तो दोस्तों इसको रिव्यू करते हैं कैसे क्या होता है। इसके लिए आपको ये जो बैटरी का ये दो रेड और ब्लैक वायर है, इसको आपको बैटरी में कनेक्ट करना है और कुछ नहीं। एक जीएसएम सिम भी चाहिए जो आपको ट्रैकिंग के लिए जरूरत पड़ेगा। तो इसको पहले आपको खोलना पड़ेगा, जीएसएम जो सिम है इसके अंदर डालना पड़ेगा। वो कैसे डालना है आपको मैं दिखाता हूँ। दोस्तों इसके ऊपर एक साइन है, ऐसे सिम को इसके अंदर डालना पड़ेगा। जाहिर सी बात है ऐसे ही आपको मतलब उसमें इंसर्ट करना पड़ेगा इसके अंदर। देखिए दोस्तों इसमें दो लाइट है, ब्लिंक कर रहा है। देखिए ये जब स्टेडी हो जाएगा तब आपका ये चीज ऑपरेटिंग मोड में है। थोड़ा टाइम लगता है इसके लिए, आपको मैनुअल पढ़ने से ही पता चल जाएगा। दोस्तों इसके लिए और कुछ ज्यादा कुछ जरूरत नहीं पड़ेगा आपको। इतना अच्छा इसको ट्रैकिंग मतलब जो क्वालिटी है आपको भी मतलब एक अगर आपका गाड़ी अगर कोई भी लोकेलिटी में रहेगा, वो पूरा डिटेल्स वो लोकेलिटी का बोल देता है कि यही जगह में आपका गाड़ी है पूरा एकदम। आपको अगर नेट में मतलब चेक करेंगे, उसका गूगल लिंक जो है दिया गया है, अब वो गूगल मैप से भी पूरा आपको डिटेल्स पता चल जाएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, इसको लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर ये प्रोडक्ट के बारे में आपको कुछ और फर्दर क्वेरी है या इसको आपको खरीदना भी है तो प्लीज़ नीचे दिखाया हुआ है लिंक या व्हाट्सएप नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू।